बर्पिंग कराने का सही तरीका देख लीजिए गाइस। आप जब भी बच्चों को बर्पिंग कराएंगे तो ऐसे कराएंगे। बच्चे की जो थिन होती है वो कंधे के ऊपर होनी चाहिए। बच्चे का सर नीचे की तरफ नहीं होना चाहिए। और आराम से कम 15 से 20 मिनट तक आपको बर्पिंग दिलाना है। अगर बच्चा डकार ले लेता है तब भी आपको उसको बर्पिंग दिलाना है। सिस्टर आपको सब कुछ सिखाती रहेंगी और आप जुड़े रहिए इनके चैनल से।